यार हमारे बाप लोगों को ये क्यों समझ में नहीं आता कि सिर्फ सरकारी नौकरी ही सब कुछ नहीं होती है। पूरी उम्र गुजर रही है सिर्फ तैयारियां करने में। कहीं ये असाइनमेंट पूरा करना है तो कहीं ये फॉर्म भरना है। 26 साल का हो गया हूं लेकिन आज तक थिएटर में एक मूवी तक देखने नहीं गया हूं। यहां तक कि अगर किसी शादी में भी जाना होता है उसके लिए भी घर वालों से परमिशन लेनी पड़ती है। सबको हमसे कुछ ना कुछ चाहिए। पापा को चाहिए कि मैं इंजीनियर बन जाऊं, भाई को चाहिए कि मैं जल्दी से जल्दी कमाने लग जाऊं, लेकिन मुझे क्या चाहिए उससे किसी को कोई फर्क नहीं पड़ता।